तो फ्रेंड कैसे हैं? आई होप आप अच्छे होंगे दोस्तों। तो आज हम बताएंगे आपके रेडमी या कोई भी मोबाइल हो उसमें साउंड का प्रॉब्लम हो, साउंड नहीं अच्छा आ रहा है, कम आ रहा हो, तो इसे अच्छे कैसे अच्छा किया जाता है सब आपको इस वीडियो में बताएंगे दोस्तों। तो वीडियो को स्किप ना करना दोस्तों, वीडियो में अंत तक बने रहिएगा दोस्तों। वीडियो को स्किप भूलकर ना करना दोस्तों। हर सेटिंग आपको इम्पोर्टेंट है दोस्तों। तो वीडियो को स्टार्ट करता हूँ। उसके लिए आपको सेटिंग एप्लीकेशन है उसे ओपन करना होगा। ओपन करने के बाद दोस्तों आपको इसे स्क्रॉल डाउन करते हुए नीचे की तरफ आना है। नीचे की तरफ आने के बाद आपको एडिशनल सेटिंग पे जाना होगा। यहाँ पे देख सकते हैं, इस पर क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको देख सकते हैं क्लियर स्पीकर यहाँ पे ऑप्शन शो कर रहा होगा। देखिए ऊपर से दोस्तों, कोई भी मोबाइल हो, रेडमी नहीं आपका सैमसंग भी हो, सब में क्लियर स्पीकर साउंड क्या बोलते कि या गर्दा वगैरह फैल जाता है, इससे साउंड कम हो जाता है दोस्तों। तो इसे कैसे सही किया जाता है दोस्तों, तो आपको बताएंगे। क्लियर स्पीकर पे क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद दोस्तों आप यहाँ देख सकते हैं प्ले 30 सेकेंड ऑडियो टू क्लियर द स्पीकर। यहाँ पे नीचे भी देख सकते हैं सेकेंड लाइन, इफ स्पीकर ब्लॉक्ड हाईवेल इन द रन द फीचर 2 से 5 टाइम्स विल चेकिंग योर डिवाइस। इन 2 से 5 बार इसे ऑन करिए। ऑन करने के बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए एक हॉर्न बजेगा, जिससे ये नीचे की तरफ जो माइक होती है उससे केवल गर्दा वगैरह सब निकल जाएगा। तो आपको 2 से 3 बार या 5 बार कर देंगे, अच्छे से गर्दा साफ हो जाएगा। आपकी क्लियर आवाज़ आने लगेगी, अच्छे से आवाज़ आने लगेगी। मैं गारंटी के साथ कहता हूँ दोस्तों, क्योंकि हमारा भी ऐसी प्रॉब्लम था तो मैं किया तो मेरा साफ़ हो गया दोस्तों। तो वीडियो कैसी लगी दोस्तों? अगर अच्छी लगी हो तो चैनल सब्सक्राइब करना भूलें दोस्तों। और कोई भी आपको दिक्कत हो तो मुझे कमेंट करिए दोस्तों, मैं आपके लिए पर्सनली वीडियो बना दूंगा दोस्तों। और ये सब देखिए एक बार हो जाएगा 30 सेकेंड, तो आपको इसी तरह से 5 बार करना होगा। यहाँ पे देख सकते हैं 2 से 5 टाइम्स दिया है। तो इस तरह से आप क्लियर स्पीकर कर सकते हैं दोस्तों। तो मिलते हैं अगले वीडियो में दोस्तों। जय हिंद, जय भारत दोस्तों।